देखो, चाइना ने अब ऐसी कार बना दी है जो सिर्फ सड़कों पर नहीं बल्कि आसमान में भी दौड़ेगी। दरअसल चीन की कंपनी एरिज ने अपनी नई फ्लाइंग कार पेश की है जिसे नाम दिया गया है लैंड एयरक्राफ्ट कैरियर। ये फ्लाइंग कार दो हिस्सों में बनी है, एक ग्राउंड व्हीकल और एक फ्लाइंग मॉड्यूल। जब आपको सड़क पर चलना हो तो ये बिल्कुल एक लग्जरी इलेक्ट्रिक कार की तरह चलती है, और जब उड़ान भरनी हो तो ऊपर का ड्रोन मॉड्यूल एक बटन दबाते ही कार से अलग होकर उड़ जाता है। सबसे खास बात यह है कि इसे उड़ाने के लिए किसी पायलट ट्रेनिंग या टेक्निकल एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। इसे चलाना उतना ही आसान है जितना एक ऑटोमेटिक कार चलाना। कंपनी के CFO का कहना है कि आने वाले समय में जब शहरों में ट्रैफिक बढ़ता जाएगा तब यही फ्लाइंग कार्स इंसानों के कम्यूट सिस्टम को पूरी तरह बदल देंगी। इस कार में सेफ्टी के लिए मल्टीपल प्रोपेलर्स, ऑटो स्टेबलाइजेशन सिस्टम, इमरजेंसी लैंडिंग मोड और AI नेविगेशन जैसी फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजीज लगी हुई है जो इसे हवा में भी पूरी तरह से स्टेबल रखती है।